बेटा। जी अब्बू। नहीं बेटा, नहीं, मैं तुम्हारी आंखों में उदासी नहीं देखना चाहता बेटा। इन आंखों में कभी गम के आंसू नहीं आने पाए। मैं तुम्हारे दिल की बात समझता हूँ बेटा। आज 2 महीने से भी ज्यादा हो गए मेरे दामाद को ऊपर वाले ने अपने पास बुला लिया। लेकिन बेटा, जीना हर हाल में होता है बेटा। व्यक्ति के पास खोने के लिए कुछ नहीं है, पाने के लिए बहुत कुछ है। प्रतिदिन सूरज उगता है, अस्ताचल में चला जाता है, पुनः सुबह उगता है। उसी तरह से जिंदगी है बेटा। प्रतिदिन एक नए सुप्रभात की आभा आती है। तुम्हें जीना होगा। ऐसा नहीं है बेटा कि तुम इकलौती बेटी हो जिसका सौभाग्य नहीं है। और ये भी नहीं है बेटा कि मैं ऐसा पिता हूं कि जो सिर्फ मेरा बेटा मरा है। लेकिन जो हो गया उसका पछतावा नहीं करते बेटा। क्या होना चाहिए ये सोचना है। जिंदगी बहुत लंबी है बेटा, बहुत लंबी है। अरे हमारे तरफ देखो, मेरा आगे तुम्हारे अलावा कौन है बेटा? कौन है? बेटा कुछ खाई पियो। जी अब्बू। कुछ खा पी के आराम करो, फिर हम बात करते हैं बेटा। ठीक है बात करते हैं। लेकिन बेटा आंखों में आंसू मत ले। अरे तेरा अब्बू है, अभी दिमाग है, हाथों में हो सकती है, लेकिन जो पढ़ा है वो तुम्हें करना होगा बेटा। कोई तुम्हारी आंसू नहीं पूछेगा। अब पूछेगा तो तुमसे सौदा करेगा, सौदा करेगा। इस समाज को मैंने देखा है बेटा। यहाँ तो मशवरे भी फ्री में दिए जाते हैं, लेकिन सहयोग ब्याज पर दिया जाता है बेटा, ब्याज पर दिया जाता है। शुक्र करो बेटा, अभी मैं हूं बेटा। सो जाओ बेटा, आराम कर सो जाओ, फिर बात करते हैं बेटा।
बेटे, तुम्हारी आंखों में बार बार ये उदासी अच्छा नहीं लगता। नहीं बेटा, बेटी, मैं तुम्हारा बाप भी हूं, तुम्हारा सलाहकार भी हूं, तुम्हारा दोस्त भी हूं। बार बार इस तरह से तुम्हारा गमकीन रहना मुझे अच्छा नहीं लगता बेटा। मैं अपनी जिंदगी के 57 वर्ष इस बसंत को देखा है, जिंदगी को उतरते चढ़ते देखा है बेटा। और वो चीज मैं अपनी बेटी की आंखों में नहीं देख रहा। जो अच्छा लगा परवरदिगार ने किया बेटा। मैं ही नहीं, हर बाप अपने औलाद की आंखों में खुशी देखना चाहता है, उसके होठों पर मुस्कुराहट देखना चाहता है। लेकिन बेटा, बहुत कुछ हमारे हाथ में है, लेकिन सब कुछ नहीं है। पूरे दुनिया का नियंता कहीं और है। सोचो, हम उसे देखे नहीं, लेकिन किसी विपत्ति में सबसे पहले उसका ही नाम आता है बेटा, सबसे पहले। अरे बेटा, नदियों के रास्ते में अगर पत्थर न हो तो झरनों से सुंदर संगीत नहीं दिखाई देता। ये सब चलना रहता है, सुख दुख, ये किसी के दो पहलू है बेटे, सब दो पहलू है बेटा। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम अपने शेष जिंदगी को जहन्नुम बनाते हैं बेटा। आप सोचो, शादी से पहले ये घर तुम्हारे संगीत से कितना गुनगुनाया करता था, कितनी हंसती खेलती रहती थी। अब्बू कहती थी तभी मुझे लगता था कि मेरी बेटी कुछ गा रही है। दौड़ती आती थी, तेरे पैरों में पायल की झटकार करती थी बेटा। वो खुशी मैं देखना चाहता हूँ बेटा, वो खुशी देखना चाहता हूँ। वो शौक अपनी कैरियर बना लो बेटा, अपनी कैरियर बना लो। फिर वही संगीत, वही सुर, वही लय, वही तेरे पायल के थिरकन तेरे कैरियर बनाएगी बेटा। जब उस संगीत विधा में तुम स्वयं आ जाएगी, ये सारे दुख भूल जाने का एक अच्छा माध्यम मिल जाएगा तुमको, है ना बेटा। और एक नई जिंदगी की शुरुआत करो। मैं हूं तुम्हारे साथ बेटा, और मैं आज तुम्हें वही चीज देना चाहता हूं जो कभी मैं तुमको डांटा और फटकारा करता था, जिसकी चीज के लिए मैं ले आता हूं बेटा। हाँ, आपने ये दिया मैं। हाँ बेटा, मैं जानता हूं तुम्हारे अंदर इस संगीत की बहुत बड़ी प्रतिभा तुम्हारे अंदर छुपी है। सिर्फ उसे बाहर निकालो, एक मकाम हासिल करोगे, मैं जानता हूं, और सारे दुखों से निजात मिल जाएगा बेटा। और आज मुझे वचन दो कि सारे शिकवे भूल जाओगे और इस संगीत में विधा में अपने आप को लीन कर लोगे।
रियाज करोगे। संगीत उस परवरदिगार को भी सजदा है और उस मरहूम व्यक्तित्व को भी सजदा है। अरे हम तो तुम जिंदे हैं। सूखे वृक्ष को संगीत सुना के देखो, इतिहास कहता है फिर हरा भरा हो जाता है। तो करोगी ना? ऐसा करना। बेटा मैं जानता हूं तुम्हारे अंदर वो प्रतिभा है कि अपने संगीत, अपने डांस से इस दुनिया में परचम फहरा दो। इस धरती का सबसे बड़ा छोटा बीज बरगद का होता है और उस बरगद के छोटे से बीज में एक विशाल काय वृक्ष की परिकल्पना छुपी होती है। मुझे उम्मीद है कि तुम अपने उद्देश्य में खरा उतरोगी। मेरी शुभकामनाएं, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ है बेटा। प्रगति तुम्हारी कदम चूमेगी। ऊपर वाला दुख दिया है, कल इतनी खुशियां देगा, इतनी सुख देगा, उसे समेटने के लिए तुम्हारा आंचल छोटा पड़ जाएगा बेटा। बेटा आज से ही इतनी वक्त से रियाज शुरू कर दो और तुम्हारे रियाज में जिस किसी भी संसाधन की जरूरत होगी मैं मुहैया कराऊंगा बेटा। ठीक है बेटा? लेकिन होठों पर मुस्कुराहट, आंखों में कभी उदासी मत आने दे बेटा। चलते बेटा? थैंक यू बेटा। इसे पकड़ो।